भाई 5 बेड की कैपेसिटी थी, 9 गटक गया। तेरी कसम वो और ना पीता, बस मैं अटक गया। डू यू नो हाउ मच फीलिंग सैड हो गया? लेट मी टेल यू डूड, तेरे भाई का ब्रेकअप हो गया। तभी तो मिली ज्यादा, सोचा उसको फॉरगेट करूं। एक बात बता दी चैट पे, परिणीति कैसे सेट करूं? अभी कॉल करूं, पहली बारी में पहचान लेगी। तेरा भाई मारेगा ऑफर, हंसते हंसते हाँ कर दे।